Subscribe now and press the bell icon. हेलो स्टूडेंट, तो स्वागत है हमारे टेक्निकल स्टडी यूट्यूब चैनल पे। तो हमने पिछले लेक्चर में हीट बैलेंस शीट के कंसेप्ट के बारे में सीखे थे। अब इस पे हम न्यूमेरिकल सॉल्व करने वाले हैं आज। तो हम न्यूमेरिकल के लिए स्टार्ट करते हैं। तो हमारे न्यूमेरिकल में दिया हुआ है गिवन डाटा कुछ है। तो अब द फॉलोइंग ऑब्जर्वेशन आर मेड ड्यूरिंग द ट्रायल ऑन 4-stroke इंजन, सिंगल सिलेंडर ऑयल इंजन रनिंग एट 200 RPM एंड इफेक्टिव ब्रेक पावर व्हील डायमीटर 1.5 मीटर, यानी कि डी दिया है ब्रेक ड्रम का, ब्रेक व्हील डायमीटर। ड्यूरेशन ऑफ ट्रायल 30 मिनट, ऑयल कंजम्पशन 5.5 लीटर्स, CV यानी कि कैलोरीफिक वैल्यू ऑफ फ्यूल ऑयल 42,000 किलो जूल पर kg, स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ ऑयल 0.8, इंडिकेटेड मीन इफेक्टिव प्रेशर 550 किलो पास्कल, ब्रेक लोड यानी कि W 700 न्यूटन्स, स्प्रिंग बैलेंस रीडिंग 200 न्यूटन्स, ब्रेक लोड 70-100 न्यूटन्स, स्प्रिंग बैलेंस रीडिंग 200 न्यूटन्स, सिलेंडर डायमीटर 30 सेंटीमीटर, स्ट्रोक लेंथ 45 सेंटीमीटर, जैकेट कूलिंग वाटर 11 kg पर मिनट, राइज टेम्परेचर ऑफ कूलिंग वाटर 36 डिग्री सेल्सियस। और हमें इसमें कैलकुलेट करना है IP यानी कि इंडिकेटेड पावर एंड ब्रेक पावर, हीट बैलेंस शीट ऑन मिनट बेसिस। तो हम स्टार्ट करते हैं। तो सॉल्यूशन IP का फॉर्मूला क्या है? PM एरिया लेंथ इंटू N/2। तो अब हमारा RPM मिनट में, तो हम सेकंड में ही करेंगे इसको। तो हमारा PM कितना दिया है, यानी कि मीन इफेक्टिव प्रेशर 5 × 10⁻³ पास्कल हुआ, π/4 d² यानी 0.3 का स्क्वायर, यानी कि सिलेंडर डायमीटर 30 मीटर पर सेकंड, 30 सेंटीमीटर, इंटू RPM 200 RPM दिया है, 2 × 60, यानी कि हमारा क्या आया है 29.175 किलोवाट। ये आया हमारा IP। तो अब हम देखते हैं ब्रेक पावर इक्वल टू T × ओमेगा, यानी कि टॉर्क क्या है W यानी कि लोड कैपिटल W, यस स्प्रिंग बैलेंस रीडिंग इंटू R इंटू 2πN, यानी कि कितना है 700 वेट है, स्प्रिंग 200 न्यूटन है, 1700 लोड है, स्प्रिंग 200 है, और R क्या है 1/2/2, यानी कि डायमीटर R इज इक्वल टू D/2 इंटू 2π इंटू N कितना है 200/60। ये कितना होगा ये, तो हम कैलकुलेट करते हैं। तो ये हमारा आ गया 23.561 किलोवाट की ब्रेक पावर। तो अब हम देखते हैं हीट बैलेंस शीट। तो हीट सप्लाइड, फर्स्ट
यानी कि QS इक्वल टू MF इंटू CV, यानी कि MF कितना है 5.5 लीटर है, और हमें 30 मिनट बेसिस पे हमें निकालना है, यानी कि ड्यूरेशन कितना है 30 मिनट्स इंटू स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ ऑयल 0.8 इंटू CV, यानी कितना है 42,000 दिया है। तो क्या आएगा हमारा आंसर 5.5 अपॉन 30 इंटू 0.8 टू 42,000, 6160 किलो जूल पर मिनट। ये हमारा आ गया QS। तो अब ये हमारा QS हुआ। अब हमारा Q1 क्या है, हीट कैरिड बाय जैकेट कूलिंग वाटर, यानी कि MW CPW डेल्टा T, यानी कि T2 माइनस T1, हम उसको डेल्टा T भी लिख सकते हैं, यानी कि डेल्टा T हमें टेम्परेचर दिया है 36, टेम्परेचर राइज ऑफ कूलिंग वाटर का 36 टेम्परेचर दिया हुआ है। तो हम अब इसकी वैल्यू पुट करते हैं। मास ऑफ कूलिंग वाटर कितना दिया है 11 kg पर मिनट में दिया है, और CP दिया है 4.87 किलो जूल पर केजी केल्विन, एंड डेल्टा T, यानी कि इसको हम डेल्टा T 360, यानी कि ये कितना आ गया है पूरा हमारा 11 इंटू 4.187 इंटू 36, तो क्या आ गया हमारा 1658.052 किलो जूल पर मिनट। तो हमारा आ गया Q1। दूसरा है Q2, हीट इक्विवेलेंट टू ब्रेक पावर, यानी कि BP इंटू 60, 23.56 इंटू 60 किलोवाट में। तो ये हमारा गया 1413.6 किलो जूल पर मिनट। तो हमारा गया Q2। अब देखते हैं हम हीट कैरिड बाय एग्जॉस्ट गैस, एरर ऑफ ऑब्जर्वेशन अनअकाउंटेड, यानी कि हमें अनअकाउंटेड हीट निकाला है, एग्जॉस्ट गैस हमें इनसफिशिएंट डाटा है, इसलिए अनअकाउंटेड निकालते हैं। अनअकाउंटेड यानी हीट सप्लाइड माइनस जो हमारा Q1 प्लस Q2 है। हीट सप्लाइड कितना है हमारा 160 माइनस 14413 प्लस 1658.052, तो ये टोटल कितना आ गया हमारा 3088.2 किलो जूल पर मिनट, 0.2 किलो जूल पर मिनट। तो ये हमारा हीट अनअकाउंटेड आ गया। तो हम देखते हैं ये हमारा Q3 है। तो अब हम ड्रॉ करते हैं हीट बैलेंस शीट। तो अब ये हमारी हीट बैलेंस शीट। तो हम अब इसको परसेंटेज में फाइंड करते हैं। तो पहला क्या है 1658.052 डिवाइडेड बाय हमारा जो हीट सप्लाइड है, टोटल हीट सप्लाइड 1660, यानी कि हमारी परसेंटेज आ गया 26.91। और दूसरा जो है वो है हीट इक्वलेंट टू ब्रेक पावर, यानी कि 1.13.6, ये आ गया हमारा 22.94%।
तो तीसरा क्या है हमारा, हीट अनअकाउंटेड 3088.2 अपॉन हीट सप्लाइड क्या है 6160, तो हमारा आ गया 50.3%। तो अब हम ओवरऑल फाइंड आउट करते हैं। 26.91 प्लस 22.94 प्लस 50.133, तो ये हमारा गया 99.93%, यानी कि हम इसको 100% पकड़ेंगे। तो हमारा ये टोटल कितना है 160 किलो जूल पर केजी मिनट। तो ये है हमारी हीट बैलेंस शीट।